Good morning, students. Welcome to the online digital classroom of DSA. This is your Neeti ma'am, and I once again welcome you to the digital classroom. Now, as we are doing the tenses, we have done 3 to 4 tenses. We have done simple present, present continuous, present perfect, and present perfect continuous tense. Beta, har ek tense mein I am giving you affirmative form, negative form, interrogative form, so that you must know how to construct a sentence in each and every form. And beta, har video mein main bol rahi hu ki jitne main aapko tense karwa rahi hu, jitne form kara rahi hu, jitne examples I am showing you in the video, you must make the sentences. Daily you have to make 10 to 15 sentences on all the tenses. That particular tense which has been taught in the lecture, you have to note down the structure, formula, and you have to note down, you have to make your own sentences so that you can be comfortable in making sentences of your own. Okay, today we are going to start with a new tense. Like one of your friend just requested me to just teach one idiom daily. So I'll start with that also today. I'll teach one idiom daily as hum pehle karte the, so that aapka idioms and phrases ka topic bhi simultaneously clear hota jayega. Simultaneously you will be having the knowledge of idioms and phrases. So और उसके बाद बेटा डेली होमवर्क करना है. जो भी होमवर्क हम लोग लेक्चर में मैं बता रही हूँ आपको, आपको डेली अपना रजिस्टर मेंटेन करना है, सो दैट व्हेन यू विल कम हियर यू विल बी हैविंग अ सीक्वेंस ऑफ नोट्स इन योर रजिस्टर. आपको पूरी मेहनत एक साथ नहीं करनी पड़ेगी. हम लोग अगर आपको होमवर्क दे रहे हैं, आप अपने क्लास वर्क होमवर्क उसको पूरा नोट डाउन करिए, पूरे नोट्स नोट डाउन करिए, ताकि यू विल बी हैविंग अ हार्ड कॉपी ऑल्सो ऑफ द नोट्स. ओके, तो लेट्स स्टार्ट विद टुडेज टॉपिक. Now, today's topic is past simple. Past simple, yeah, जिसे आप past indefinite भी कहते हैं. See, I have told you the main 3 basic division of tenses as per the time is present tense, past tense, future tense. Present tense मतलब आज, अभी. Present tense में हमने 4 tense किए हैं. Present simple या present indefinite, उसके बाद present continuous, उसके बाद present perfect, उसके बाद present perfect continuous. We have done the 4. Still, if you have any of the doubt in any of the tense, just feel free to message me. Okay, now today I am going to start the new tense, that is past simple. अब past simple होता क्या है? Let's start. Now, past simple means a verb that expresses actions or states in past. अब past मतलब, अच्छा, past मतलब जो काम पहले हो चुका है. Past मतलब yesterday. Past मतलब आज से पहले. Past मतलब जो कल बीत गया, जो वापस नहीं आएगा. तो past tense कब यूज करते हैं? जो काम हमने आज से पहले किए हैं. आज से पहले. See the timeline. Again. Now, this is past, this is present, this is future, this is today, आज का दिन. This is आज का दिन, today's day. आज से पहले जो काम यहाँ शुरू हुआ और यहीं खत्म हो गया, यहाँ तक आया ही नहीं, जो यहीं खत्म हो गया उसको हम बोलेंगे past. Okay, उसको हम बोलेंगे past. See, actions or states in the past. States means condition. Condition, state of being, अवस्था. तो जो आपकी अवस्था या जो एक्शन पास्ट में हुए हैं, पहले ही हो चुके हैं, जहां हम बोलते हैं किया था, उसके लिए लगता है पास्ट टेंस. ओके, दैट एक्शन दैट हैज ऑलरेडी टेकन प्लेस, वो काम जो ऑलरेडी, ऑलरेडी मतलब पहले से ही, जो काम पहले से ही हो चुका है, जो काम पहले ही खत्म हो चुका है. सी, पहले ही खत्म हो चुका है, प्रेजेंट टेंस तक आया ही नहीं. ओके, नाउ द सिंपल पास्ट टेंस डिस्क्राइब्स एक्शन एंड स्टेट्स दैट बिगिन एंड एंडेड एज अ स्पेसिफिक टाइम इन द पास्ट. सी, दैट बिगिन एंड एंडेड एट अ स्पेसिफिक टाइम इन द पास्ट, दैट मींस दिस इज प्रेजेंट, दिस इज पास्ट एंड दिस इज फ्यूचर. जो काम यहां शुरू हुआ था और यही खत्म हो गया, इसी पीरियड में, यहां तक पहुंचा ही नहीं,
यहाँ तक पहुंचा ही नहीं, उसको हम बोलते हैं पास्ट टेंस. ओके, तो आई होप यू ऑल आर एंजॉयिंग द स्लाइड्स एंड द वे ऑफ टीचिंग, बिकॉज सच एन इंटरेक्टिव, सच एन अट्रैक्टिव वे टू लर्न टेंसेस. बेटा इससे इंटरेक्टिव, इससे इंटरेस्टिंग टेंस आपने कभी पढ़ा ही नहीं होगा. सी ही स्माइलिंग लुकिंग एट यू, तो यू जस्ट ऑल्सो स्माइल लुकिंग एट हिम. बेचारा पढ़ते पढ़ते भी आपको स्माइल दे रहा है. ओके, स्माइलिंग ना. Now see, she read the book last Sunday. She read the book last Sunday. Last Sunday मतलब पिछले हफ्ते. आज की बात ही नहीं हो रही, पिछले हफ्ते. See, now मतलब अभी. ये future और ये past. तो जो action past में start हुआ है, जो action past में start हुआ है और past में ही finish हो गया, आज तक आया ही नहीं, उसको हम बोलते हैं पास्ट टेंस. सी एक्शन स्टार्टेड एंड कंप्लीटेड इन द पास्ट, बट यू जस्ट ग्रास्प एज मच एज यू कैन, बिकॉज सच एन इंटरेक्टिव वे, सच एन इंटरेस्टिंग वे टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट. बुक में से पढ़ के समझना और ऐसे पिक्स देख के, इलास्ट्रेशन देख के और इतने इंटरेक्टिव एग्जाम्पल्स देख के समझना, इट्स वेरी इजी टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट. सो जस्ट Try hard to grasp as much as you can. Okay, so that means ये आज, this is now, that means today. अब जो action past में ही शुरू हुआ, past में ही खत्म हो गया, यहां तक आया ही नहीं, उसको हम बोलते हैं past tense. Okay. Now, do you know about regular and irregular verbs in the past tense? Past tense में हम फॉर्म चेंज करते हैं वर्ब का. सी V1, V2, V3. बच्चा आप लोगों को वर्ब फॉर्म्स का PDF मिल गया होगा आपके पोर्टल पे. आई हैव सेंड यू 1000 वर्ब फॉर्म्स, V1, V2, V3, V4. तो आपको सारे वर्ब फॉर्म्स याद रखना पड़ेगा. V1 लगता है प्रेजेंट टेंस में, V2 लगता है पास्ट टेंस में, और V3 लगेगा प्रेजेंट परफेक्ट या पास्ट परफेक्ट या फ्यूचर परफेक्ट, परफेक्ट टेंसेस में. ओके, नाउ V1 अगर प्ले है तो प्ले का V2 होगा प्लेड. ओके, अगर यहां स्लीप है, स्लीप का स्लेप्ट. अगर यहां ईट है, ईट का ईट. नाउ पे अटेंशन, सी V1 बेसिक वर्ब फॉर्म और ये प्रेजेंट टेंस में लगता है, लेकिन पास्ट टेंस में प्ले का प्लेड हुआ, स्लीप का स्लेप्ट हुआ, ईट का एट हुआ. तो ये तो हमारा है रेगुलर वर्ब और ये हमारे हैं इररेगुलर वर्ब. नाउ इररेगुलर वर्ब मतलब जिनका फॉर्म टोटली चेंज हो जाता है V2 में आते आते. रेगुलर वर्ब में या तो डी लगेगा लास्ट में या ईडी लगेगा, बस मेन स्पेलिंग में. जैसे प्ले का प्लेड, प्ले का प्लेड. सी वन मोर, एंजॉय का एंजॉयड. तो ये ईडी लग रहा है. तो रेगुलर वर्ब में बेसिक स्पेलिंग में या तो डी लगता है या ईडी लगता है. दे आर इजी टू मेमोराइज. बट प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम आती है इररेगुलर वर्ब्स में, इनका टोटल फॉर्म चेंज हो जाता है. दैट इज व्हाई आई हैव गिवन यू वर्ब फॉर्म लिस्ट, सो दैट यू कैन रिकॉल ऑल द वर्ब्स. ओके, तो वी विल स्टडी अबाउट रेगुलर एंड इररेगुलर वर्ब्स. सी ही इज ऑल्सो स्टडिंग इररेगुलर वर्ब्स, तो आपको भी ऐसे ही पढ़ना है. ओके, नाउ वर्ब्स कैन बी क्लासिफाइड ऑन द वे दे फॉर्म देयर पास्ट टेंस. अब रेगुलर इररेगुलर वर्ब्स में काम का कोई डिफरेंस नहीं है, किसी काम के होने से कोई डिफरेंस नहीं है. डिफरेंस रेगुलर इररेगुलर कैसे डिफरेंस हुआ है? जस्ट स्पेलिंग्स और फॉर्मेशंस. इन दोनों बेसिस पर वर्ब्स को रेगुलर और इररेगुलर बनाया गया है. इनकी स्पेलिंग बहुत ज्यादा चेंज नहीं होती, इनकी स्पेलिंग बिल्कुल ही चेंज हो जाती है. इनका फॉर्म कई बार चेंज नहीं होता, इनका फॉर्म चेंज होता है, इनका नहीं होता. सी
अगर मैं यहाँ लिखूं प्ले तो वहां प्लेड हो जाएगा, लेकिन अगर मैं यहाँ लिखूं रन, वी वन में रन, वी टू में रन, वी थ्री में अगेन रन, तो ये इररेगुलर वर्ब। वन मोर, कट। कट इररेगुलर वर्ब है बिकॉज ये तीनों फॉर्म में एक जैसा रहेगा, कट कट कट। हर्ट, एच यू आर टी, हर्ट, हर्ट हर्ट हर्ट। तो जिनकी फॉर्मेशन और स्पेलिंग थोड़े बहुत अलग तरीके से रूल फॉलो करते हैं उनको इररेगुलर फॉर्म बोलते हैं। रेगुलर फॉर्म में स्पेलिंग में सिर्फ डी या ईडी लगेगा या आईईडी लगेगा, बाकी बेसिक स्पेलिंग सेम रहती है। ओके, नाउ रेगुलर वर्ब्स आर दोज हुज पास्ट टेंस एंड पास्ट पार्टिसिपल्स, पास्ट टेंस एंड पार्टिसिपल्स, जैसे वी टू और वी थ्री। कंफ्यूज नहीं होना है वर्ड देख के, पास्ट टेंस मतलब वी टू फॉर्म, पास्ट पार्टिसिपल, रिमेंबर वी हैव डन दिस वर्ड इन द प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। मैंने आपको पास्ट पार्टिसिपल बताया था, पास्ट पार्टिसिपल मतलब वी थ्री फॉर्म, सेम थिंग। आर फॉर्म्ड बाय एडिंग डी ईडी टू द एंड ऑफ द वर्ब, दैट मींस रेगुलर वर्ब में वर्ब के एंड में या तो डी लगेगा या ईडी लगेगा, इतना फर्क होगा। सी रोल, इसमें ईडी लगा है, ये वी वन, ये वी टू, ये वी थ्री। सी, तो दिस इज अ रेगुलर वर्ब, क्योंकि रेगुलर वर्ब में डी ईडी या समटाइम्स आई ईडी लगते हैं और बहुत ज्यादा चेंज नहीं होता, और ये सारे वर्ड्स वर्ब के एंडिंग में लगते हैं। सी, एंडिंग में ही लगेंगे। नाउ व्हाई आई एम टीचिंग दिस, बिकॉज यू मस्ट नॉट डू एनी मिस्टेक इन द स्पेलिंग्स इवन। आपको समझ में आना चाहिए कि स्पेलिंग में अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो तो क्या आएगा और क्यों आएगा, मन से नहीं। ओके, नाउ हमारे रेगुलर वर्ब के कुछ एग्जांपल। सी, नीडेड, नीडेड, यहाँ पे ईडी लगा है, पोस्टेड ईडी लगा है, शाउटेड ईडी लगा है, टॉक्ड ईडी लगा है, वॉक्ड ईडी लगा है, प्लेड ईडी लगा है, आस्क ईडी लगा है। ये बाकी के जो है ये वी वन फॉर्म है, सी बेसिक फॉर्म है, जैसे आस्क, वी वन में आस्क, वी टू में भी आस्क, वी थ्री में भी आस्क, सो दिस इज रेगुलर वर्ब। सी ये बेसिक वी वन, इसमें ईडी लग गया, इसमें ईडी लग गया, क्लियर। स्पेलिंग ऐसे याद रहेगी, टॉक वी वन, ईडी लग गया। नाउ डी किस में लगता है, सी डी, मूव्ड, लव्ड, क्लोज्ड, डांस्ड, अराइव। नाउ हैव यू ऑब्जर्व्ड वन थिंग, जो भी वर्ड्स ई से एंड हो रहे हैं, जो भी वर्ड्स ई से एंड हो रहे हैं उनमें सिर्फ डी लग रहा है। ये ट्रिक है याद रखना, टू मेमोराइज द स्पेलिंग्स बच्चा। ओके, जो भी वर्ड्स ई से एंड हो रहे हैं, मतलब ई तो वर्ड के में लास्ट में है ही, तो हमने सिर्फ डी लगाना है, क्लियर। यहाँ पे ई नहीं है इसलिए हमने ई डी लगाया है। तो आई होप यू विल रिमेम्बर द वे अ वर्ड मेक इट्स स्पेलिंग, स्पेलिंग बनती कैसे है ये आपको समझ में आएगा। ओके, तो आई होप टिल हियर यू आर क्लियर। नाउ वी विल मूव फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट स्लाइड। सो माय डियर स्टूडेंट्स, अभी हमने रेगुलर वर्ब्स के बारे में पढ़ा, नाउ वी विल स्टडी अबाउट द इररेगुलर वर्ब। सी, इररेगुलर वर्ब्स में सिंपल डी और ईडी नहीं लगता, वहां पर स्पेलिंग्स कुछ ट्रिकी रहती हैं, कुछ अलग रहती हैं, कुछ ट्रिकी रहती हैं। सी, जैसे ड्रिंक का ड्रैंक, इफ यू आर नॉट एबल टू विजुलाइज फ्रॉम देयर, सी हियर, ड्रिंक का वी टू फॉर्म ड्रैंक। ओके, नो का वी टू फॉर्म न्यू। ओके, ब्लो का वी टू फॉर्म ब्लू, फ्लाई का वी टू फॉर्म फ्लू। सी, कितने डिफरेंट डिफरेंट स्पेलिंग्स हैं। सो दिस इज नॉट अ थिंग कि आप उसको रट लें, आपको उसको समझना पड़ेगा और आपको उसको समझ के ही स्पेलिंग्स याद रखनी पड़ेंगी। ओके, आप बेसिक रूल नहीं अपना सकते कि लास्ट में डी लगा दिया या ईडी लगा दिया। सो इररेगुलर वर्ब्स की स्पेलिंग थोड़ी सी ट्रिकी रहती है, ये आपको याद रखना ही पड़ेगा। ओके, नाउ सी अफर्मेटिव सेंटेंस स्ट्रक्चर हम बात कर रहे हैं। अफर्मेटिव मतलब पॉजिटिव, ये तो मेरे बच्चों को अभी तक समझ आ ही गया होगा अफर्मेटिव। सी बॉयज,
अब नाउ एज आई एम स्टार्टिंग अफर्मेटिव सेंटेंसेस सो यू हैव टू मेक नोट्स इन योर रजिस्टर बाय पुटिंग द हेडिंग पास्ट टेंस. पास्ट टेंस में वी टू फॉर्म लगता है. देन पास्ट टेंस में रेगुलर इरेगुलर फॉर्म्स वर्ब फॉर्म्स फॉलो होते हैं. आपको एग्जांपल्स लिखने हैं. देन अगेन ऑन द नेक्स्ट पेज पुट द हेडिंग अफर्मेटिव सेंटेंस ऊपर हेडिंग पास्ट टेंस. पास्ट टेंस का अफर्मेटिव सेंटेंस का आपको फॉर्मूला स्ट्रक्चर एंड देन ऑन दैट पर्टिकुलर पेज यू हैव टू मेक सेंटेंसेस ऑन पास्ट टेंस इन अफर्मेटिव फॉर्म. ओके नाउ सी सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट ये हम कर ही चुके हैं. पास्ट टेंस में यहाँ वी टू फॉर्म सी सेकेंड फॉर्म आई हैव गिवन यू वी वन वी टू वी थ्री वर्ब फॉर्म लिस्ट. नाउ सब्जेक्ट अगर आए वी टू फॉर्म टेक का टुक आई टुक टी आई रोट अ लेटर सी ही वेंट To work, go, went, gone. बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं ना. सिंपल पास्ट टेंस थोड़ा सा इजी है. रिमेंबर प्रेजेंट टेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वी वन में एस लगता है, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वी वन लगता है. थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है स्टार्टिंग में, बट पास्ट टेंस में ऐसा कुछ भी नहीं है. चाहे वो सिंगुलर सब्जेक्ट हो, चाहे वो प्लूरल सब्जेक्ट हो, चाहे वो आई हो, यू हो, वी हो, दे हो, कुछ भी हो, आपको सिर्फ और सिर्फ वी टू फॉर्म ही लगाना है. दिस इज द रूल. ओके नो नीड टू गेट कंफ्यूज बिकॉज सिर्फ वी टू फॉर्म याद रखना है और हर एक सब्जेक्ट के साथ वो लगाना है. प्रेजेंट टेंस वाले रूल से कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है. इज इट ओके? तो यू हैव टू मेमोराइज वी टू फॉर्म. नाउ सी some examples of simple past tense. It stopped. Now see, ed laga hai yahan par. It stopped raining. Barish ruk gayi thi. Now they invited. Now sirf d laga hai yahan par. They invited their friends. She walked to school. Ed laga hai. They watched a film. Juniors arranged. D laga hai yahan par. A farewell party for the seniors. I wrote. Now write ka V to form wrote. You solved D लगा है यहाँ पर. You solved जिनके last में E हो वहां सिर्फ D लगता है. Now these are the examples of simple past tense. All the forms are V to form. All the forms are V to forms. Now see, remember irregular and regular verbs. Again D or ED walked में walked, wanted, helped, decided, agreed. सब में सी यहाँ ई है तो यहाँ सिर्फ डी लगा है. यहाँ ईडी लगेगा, यहाँ ईडी लगेगा, यहाँ ईडी लगेगा, यहाँ सिर्फ डी लगेगा. तो आई होप आपको रूल समझ में आ गया होगा. रेगुलर वर्ब्स का पास्ट टेंस बनाने के लिए अगर स्पेलिंग बनाने में कुछ कंफ्यूजन हो रहा है, जो वर्ड ई पे खत्म हो रहे हैं उनमें सिर्फ डी लगेगा, जो वर्ड ई पे खत्म नहीं हो रहे उनमें ईडी लगेगा. क्लियर? Now see, if the verb ends with y, preceded by a vowel, एक और रूल बता रहे हैं. preceded मतलब पहले, pre मतलब पहले. तो अगर कोई भी वर्ड, see the spelling, अगर कोई भी वर्ड y पे खत्म हो रहा है और y से इमीडिएट पहले कोई भी इस जगह पर कोई भी वोवल है. Now which are vowels? A, E, I, O, U. अगर ये सारे अल्फाबेट्स में कोई भी इस जगह पर है तो उसके आगे ईडी लगता है. ये रूल है. सी प्ले. ओके आई एम अगेन रिपीटिंग. अगर कोई भी वर्ड वाई पे खत्म हो रहा है और वाई से पहले आने वाला अल्फाबेट वोवल है, कोई भी एक वोवल है, तो उस वर्ड के एंड में ईडी लगेगा. सी और वो वाई हट जाएगा. सी ड्रॉप प्रेसीडेड बाय कौन सी ये हो गया. अब एक और चीज, इफ द वर्ब एंड्स विद वाई प्रेसीडेड बाय अ कंसोनेंट ड्रॉप द वाई एंड टर्न इट इनटू आई एंड ऐड ईडी. अब एक और चीज, ये चीज समझ में आई. सी ये चीज प्लेड स्टेड, यहां पे वाई है, वाई से पहले वोवल है. फर्स्ट थिंग
अगर लास्ट में वाई है, वाई से आने वाला उससे पहले वाला वर्ड वॉवल है तो उसमें लास्ट में ईडी लगेगा। नाउ द नेक्स्ट थिंग, अगर लास्ट में वाई लगा है, लास्ट में वाई है, वाई से पहले कॉन्सोनेंट है। नाउ व्हाट अ कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट मतलब अल्फाबेट, 26 लेटर्स के अल्फाबेट में ए ई आई ओ यू, ये पांच वॉवल्स छोड़ के जो 21 अल्फाबेट्स बचते हैं उनको हम कॉन्सोनेंट बोलते हैं। तो वाई से पहले अगर कोई भी कॉन्सोनेंट है तो वाई की जगह वाई हट जाएगा और उसमें आई ई डी लगेगा, जैसे नौसी। वाई लगा है, वाई से पहले कॉन्सोनेंट है, वॉवल नहीं है, कॉन्सोनेंट है, तो ये वाई हट जाएगा, स्पेलिंग बन जाएगी स्टडीड। इज इट क्लियर? डायरेक्टली वाई के बाद ईडी नहीं आएगा। हमने अभी तक किया जो वर्ड्स वाई में एंड हो रहे हैं उसमें ईडी लगा दो, बट डील इज दैट अगर वाई से पहले वॉवल है तभी ईडी लगेगा, वाई से पहले कॉन्सोनेंट है तो वाई हट जाएगा, वाई की जगह आई ई डी आएगा। सी, स्टडी का स्टडीड, बरी का बरीड, ये वाई हट गया, वाई की जगह आई आ गया। क्लियर? नाउ अब रेगुलर और इरेगुलर अब आपको ही बताना है, जल्दी से बताएंगे। ये क्या है हमारा, ये क्या है रेगुलर, ओके। प्लेड क्या है हमारा, प्ले में ईडी लगा है सिर्फ, तो दिस इज ऑल्सो रेगुलर। नाउ वेंट, वेंट का वी वन फॉर्म क्या है, जल्दी से जस्ट मेमोराइज इट, वेंट का वी वन फॉर्म गो, तो ये हमारा इररेगुलर वर्ब है। अगेन रीड का, रीड का पास्ट टेंस प्रेजेंट टेंस रीड, रीड रेड रेड, तो ये हमारा इररेगुलर वर्ब है। नाउ राइट, रोट, तो ये भी हमारा इररेगुलर वर्ब है। नाउ कट कट कट, तीनों फॉर्म में से, तो ये भी इररेगुलर। नाउ केम का, कम केम, तो ये भी इररेगुलर हमारा। बॉट का वी वन बाय, ये भी हमारा इररेगुलर। लाइक्ड हमारा रेगुलर, क्योंकि इसमें आता है लाइक। ओके, नाउ एज अ डिफरेंस नहीं पूछेंगे आपको कि कौन सा रेगुलर है कौन सा इररेगुलर है, जस्ट फॉर योर बेसिक नॉलेज आई एम टेलिंग यू कि आपको समझ में आना चाहिए कि किस वर्ड की स्पेलिंग चेंज होगी और कैसे चेंज होगी। ओके, नाउ चेक आउट द रेगुलर वर्ब्स जल्दी से। नाउ सी, टॉक, टॉक रेगुलर वर्ब है, यस, अगर मुझे इसका वी टू बनाना है तो टॉक का टॉक्ड, स्पिल का स्पिल्ड। नाउ व्हाट डू यू मीन बाय स्पिल, स्पिल मतलब गिरा देना, फैला देना। देखो वो चाय गिर गई उसके ऊपर, आपको दिख रहा है, आर यू एबल टू विजुअलाइज, दैट इज व्हाई आई एम हियर विद द पिक्चर्स सो दैट यू कैन मेमोराइज द वर्ड, वो वर्ड याद रहे और वो वर्ड किस चीज के लिए यूज होता है वो सीन याद रहे। तो स्पिल मतलब गिर जाना, फैल जाना, बिखर जाना। सी, द कप ऑफ टी इज स्पिलिंग ऑन दैट पर्सन, तो स्पिल मतलब फैल जाना या गिर जाना। नाउ टॉक, सी इज टॉकिंग ऑन द फोन, बात करना। नाउ पिंच, सी दिस आंट इज पिंचिंग हिज बम, तो पिंच मतलब चींटी काटना। नाउ तो पिंच का पिंच्ड। नाउ वॉन्ट, नाउ ही इज ड्रीमिंग ऑफ अ कैरेट, सी कैरेट का सपना देख रहा है, उसको चाहिए। वॉन्ट मीन्स नीड, जरूरत, तो वॉन्ट का वॉन्टेड। तो आई होप आपको पिक्चर्स देख के वर्ड्स याद रहेंगे। ओके, नाउ यूज ऑल दीज वर्ड्स इन योर डे टू डे लैंग्वेज। ओके, डोंट स्पिल टी ऑन योर सेल्फ, अपने ऊपर चाय मत गिराना। ओके, डोंट टॉक टू मच विथ योर फ्रेंड्स। ओके, नाउ सी, नाउ अगेन सम ऑफ द रेगुलर वर्ब्स, लिसन मतलब सुनना, इसमें भी ईडी लगता है। Jump means see that girls is skipping, कूद रही है वो, रस्सी कूद रही है, skipping कर रही है वो, तो jump means कूदना। Now walk भी regular verb है, इसमें ed लगेगा। Play भी regular word है, played। Now see that person is playing, that girl is skipping, that girl is walking, तो that girl, that boy is listening to something, कोई उसको बुला रहा है और वो सुन रहा है। Listen मतलब सुनना। Now again some of the regular verbs, open, open means खोलना, तो open का opened,
क्लोज का सी, दिस इज एंडिंग विथ ई, तो यहाँ पे सिर्फ डी लगेगा. ओके, यहाँ पे लाफ्ट, यहाँ पे काउंटेड. काउंटेड मतलब काउंट करना, गिनना. सी दैट गर्ल इज काउंटिंग ऑन द फिंगर्स. काउंटिंग ऑन द फिंगर्स, जस्ट टू मेक दैट थिंग क्लियर टू यू, आपको सारे वर्ड्स याद रहना चाहिए किस शब्द के लिए इंग्लिश में क्या वर्ड यूज होता है. ओके, नाउ इररेगुलर वर्ब्स. नाउ सी, विन, दैट पर्सन हैज विन इन द गेम ऑफ कार्ड्स. सी कार्ड्स आर देयर इन द हैंड्स, तो विन का पास्ट टेंस वॉन. ओके, विन का पास्ट टेंस वॉन. ही वॉन द मैच, he won the match, वो मैच जीत गया था. Now break, see that person is breaking the TV, how idiot he is, he is breaking the television, just to repair it, he has the, see broke the television, तो break V1, इसका past tense, now you don't break anything at the home, okay, now see find, he has find a brush from the suitcase, see, तो find का V2 form, found, now give, see that boy is giving his heart to someone. Have you done that? No, this is the time to study. Now see, give ka, gave. So these were the irregular verbs. Okay. Now again, some more irregular verbs. Write ka, wrote. Read ka, read. See, pronunciation is different. When we speak, read, we say read in the present tense. पास्ट टेंस में रेड क्या बोलते हैं हम, रेड. स्पेलिंग सेम है बट स्टिल जस्ट टू मेक इट डिफरेंट हम पास्ट टेंस में उसको प्रोनाउंस करते हैं रेड. ओके, नाउ स्लीप, सी हाउ स्लीपिंग, हाउ ही स्लीपिंग. स्लीप का स्लेप्ट, रन का रैन. ओके, नाउ स्लीपिंग, सी हाउ ही स्लीपिंग. नाउ वन टू मोर इरेगुलर वर्ब्स. So how he is eating the cake? आप भी ऐसे खाते हो? No. तो eat का ate, drink का drank. जितने भी words हमने किए हैं अभी pictures के साथ, past tense के form मैंने आपको दिए हैं. Just make the sentences on all the verbs of past tense which we have used in the picture, and just make the sentences on all the pictures you have seen. Why I am using these pictures? So that you can visualize the scene in your mind and you can make the sentence. तो हमने जितने भी verb forms अभी pictures के through किए हैं, सबसे पहले तो आप इनके sentences बनाएंगे. Okay. Now, dance a regular verb, sing an irregular verb. Correct or not? सही है, dance regular verb है. क्यों? क्योंकि dance का जब हम past tense बनाते हैं तो danced, see dance, यहां e है लास्ट में, तो past tense क्या बनेगा? Danced. Okay, now यहां sing, present tense में sing है, तो past tense में sang. Clear? तो अब sang पे आप sentence बनाएंगे और danced पे sentence बनाएंगे. Now see, he is dancing, he is singing, so that you can make the scene and you can make the sentence. Now again, watch and eat. Watch का, अगर मुझे watch का past tense बनाना है तो watched. I watched a movie last night. Now eat का ate. Now he is eating a cake. He ate a whole pizza yesterday. Okay. See, laugh का laughed, smile का smiled. Play ka played, so many words you are having so that you can make the sentences and you can improve your English. Okay. Now see, what I just want to tell you in affirmative sentence, hum baat kar rahe hain affirmative sentence ki, hamara wahi chal raha hai. चाहे आई हो, चाहे यू हो, चाहे ही हो, चाहे शी हो, चाहे इट हो, चाहे वी हो, चाहे यू हो, चाहे दे हो, इनके साथ सिर्फ और सिर्फ V2 लगता है, जैसे रेगुलर वर्ब के बाद ईडी. ओके, V2 फॉर्म में या तो रेगुलर वर्ब के बाद ईडी लग रहा है या उसका V2 फॉर्म बन रहा है. तो यू, आई, यू, ही, शी, किसी के साथ भी. स्टार्टेड, प्लेड, वॉन्टेड. नाउ सी, ही स्टार्टेड अ गेम, शी प्लेड दैट गेम.
We wanted to play that game. It rained heavily yesterday. They enjoyed the game. कोई भी सब्जेक्ट हो, वर्ब का कोई फॉर्म, अगर इरेगुलर वर्ब्स हैं, एट, ड्रैंक, नाउ ही एट द होल पिज्जा लास्ट नाइट, ही ड्रैंक द होल कोल्ड ड्रिंक लास्ट नाइट, वी एंजॉयड द मूवी लास्ट नाइट, तो आप कुछ भी वर्ड बना सकते हैं, कुछ भी सेंटेंस बना सकते हैं. ओके, नाउ इन पे भी सारे सेंटेंस और इस पे भी सारे सेंटेंस. नाउ अगर फ्लू, fly ka flew, he flew the kite yesterday. Now see, this is yahan infinitive form matlab ye hai v1, ye hai v2, ye use hote hain present tense mein, ye use hote hain past tense mein. Okay, now see. Now, sleep, slept, slept. So you can make the sentence on slept also as an irregular verb in past tense. Now, see, they are sleeping, they have slept. Now, some of the examples, affirmative sentences, I cooked yesterday. Now, you can make my mom cooked a special dish yesterday. My mom cooked non-veg food yesterday. My mom cooked a sweet dish yesterday. Kuch bhi. Bought. He bought a car last year. We bought a new house last year. We bought a new pen yesterday. Kuch bhi, as per your choice. Okay. Now see, humne affirmative sentence kar liya. Now negative sentence. Affirmative humne kiya positive. Subject, V2, then object. Tom visited us last week. I ran in the competition. This is subject, this is verb, this is object. This is timing word. Subject, verb, ऑब्जेक्ट. ओके, नाउ हम बात कर रहे हैं नेगेटिव सेंटेंस की. नेगेटिव सेंटेंस मैंने आपको बताया है, नेगेटिव सेंटेंस में नॉट लगता है. अब आई हैव टोल्ड यू ये नॉट बेचारा बहुत डरपोक है. ये नॉट कभी भी सेंटेंस में अकेले जाता ही नहीं है. इसको एक हेल्पिंग वर्ब चाहिए ही रहता है हमेशा और हमेशा. इसकी प्रॉब्लम ही है, इसको हमेशा एक हेल्पिंग वर्ब चाहिए सेंटेंस में आने के लिए. तो अब हेल्पिंग वर्ब कौन सा लगेगा? सेंटेंस का जो टेंस है, उस टेंस का हेल्पिंग वर्ब नॉट के सामने आएगा. नाउ पास्ट टेंस का हेल्पिंग वर्ब होता है डिड. प्रेजेंट टेंस का क्या होता है बच्चा? प्रेजेंट टेंस में डू या डज, पास्ट टेंस में डिड. अब ये डिड कहां आएगा? नॉट को बचाने के लिए उसके सामने आएगा. Because ये helping verb उसका bodyguard है, जो उसके सामने खड़ा रहता है. Clear? Now see, subject plus did not plus verb. That means subject plus did not plus verb plus object. अब ध्यान देना, बहुत जरूरी बात है, भूलना नहीं. हमने ये did past tense के लिए लगाया है, present tense के लिए क्या लगता है? Do. हमने यहाँ did पास्ट टेंस के लिए लगाया है. जब यहां डिड पास्ट टेंस के लिए लग गया, ये पास्ट टेंस के लिए है, तो ये वर्ब v1 लगेगा. दिस इज अ ट्रिक. एक ही सेंटेंस में पास्ट टेंस के लिए दो वर्ब्स नहीं चलेंगे. हमने डिड लगा दिया, डिड पास्ट टेंस के लिए है. अब जब यहां पास्ट टेंस के लिए डिड लग गया, तो यहां v2 नहीं. सी, यहां पर v2 है, यहां पर v2 है, क्योंकि यहां डिड नहीं है. एफर्मेटिव में डिड नहीं है. एफर्मेटिव में सब्जेक्ट प्लस v2 प्लस ऑब्जेक्ट, ये हमारा पॉजिटिव सेंटेंस. नेगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट प्लस डिड नॉट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट. अब वर्ब का फॉर्म कौन सा बच्चा? वर्ब v1. चेक इट आउट. टॉम डिड नॉट विजिट. विजिट का v2 क्या होता है? विजिटेड. ये कहां लगेगा? एफर्मेटिव में. नेगेटिव में जब हमने यहाँ डिड लगा लिया, तो यहाँ v1. सी, आई डिड नॉट रन, जबकि रन का v2 फॉर्म क्या है? रैन. अंडरस्टूड? अगेन आई एम एक्सप्लेनिंग यू, नेगेटिव सेंटेंस में पास्ट टेंस में डिड नॉट लगता है. जब डिड नॉट लग गया, डिड नॉट के बाद वर्ब फॉर्म v1 लगेगा, v2 नहीं लगेगा, ये याद रखना. ओके,
Now see, this is the negative sentence formula. Subject, did not, plus first form of verb means V1. हमेशा याद रखना, students यही गलती कर देते हैं. I did not went there. No, I did not go there. He did not wrote a letter. No, he did not write a letter. जब sentence में did लग गया, उसके आगे V1 आएगा. ये रूल याद रखना past tense में, क्योंकि जो error आते हैं वो ऐसे ही आते हैं. इसलिए मैं basic इतनी detail में करा रही हूँ आपको. Okay, now see, Aisha did not help me. Help का V2 होता है helped. लेकिन यहाँ V1 लगा है क्योंकि ये चीज past tense को denote करने के लिए लग गई है. Is it clear? तो make 10 to 15 sentences on the negative form in past tense. Okay. Now see. Did not. Now हम बात कर रहे हैं questions, जिसको हम कहते हैं interrogative. अब आपको मैं बता चुकी हूँ, जो भी sentence का helping verb होता है, इंट्रोगेटिव बनाने के लिए वही हेल्पिंग वर्ब बाहर आएगा. चेक इट आउट. डिड प्लस सब्जेक्ट प्लस V1 प्लस ऑब्जेक्ट. दिस इज द फॉर्मूला. ये याद रखना. यहाँ V1 क्यों आया बच्चा? यहाँ V1 क्यों आया? क्योंकि पास्ट टेंस के लिए हम डिड लगा चुके हैं. एक ही सेंटेंस में एक ही टेंस को डिनोट करते हुए दो वर्ड यूज करना, दिस इज एन एरर. एरर नहीं करना है, गलती नहीं करना है. तो जब हमने पास्ट टेंस के लिए डिड लगा दिया है, उसके बाद V2 नहीं, उसके बाद V1. चेक आउट दिस. डिड टॉम विजिट यू लास्ट वीक. दिस इज डिड फॉर पास्ट टेंस, दिस इज V1. डिड प्लस सब्जेक्ट प्लस V1 प्लस ऑब्जेक्ट. हाँ, दिस इज ऑब्जेक्ट, दिस इज टाइमिंग वर्ब. ओके. नाउ अगर आपको WH क्वेश्चन बनाने हैं, WH क्वेश्चन का अलग से हम सेगमेंट करेंगे, बट स्टिल तो WH क्वेश्चन के बाद भी डिड प्लस V1. डिड के बाद कभी भी V2 लगेगा ही नहीं. सी, वेयर डिड यू रन लास्ट ईयर, वेयर डिड यू गो लास्ट ईयर, वेयर डिड यू प्ले लास्ट ईयर, वेयर डिड यू प्ले लास्ट वीक, व्हाट डिड यू ईट यस्टरडे, तुमने कल क्या खाया था. ओके. नाउ इंट्रोगेटिव सेंटेंस का डिटेल में फॉर्मूला. See, this is smiling at you. आपको देख के हंस रहा है. Just give a smile to that buddy. Smile दो उसको एक अच्छी सी. Yes, nice, good smile. Now, did plus subject plus first form of verb means V1. Now, did Aisha help me? Did Aisha help me? Now, see, अगर मुझे positive बनाना है, see, Aisha helped me. This is affirmative. मुझे अगर negative बनाना है, Aisha did not help me. यहां did आ गया तो यहां V1 आएगा. Clear? Same. अगर आपको question बनाना है, यहां did आ गया तो यहां V1 आएगा. Is it clear? Did जो भी question है उसके last में question mark. Okay. Again give a smile to him. एक बार फिर से. $1 million smile. Yes, the big one. Yes. चलो, यस और नो क्वेश्चन. अगर आपको आंसर देना है पास्ट टेंस में, डिड पहले आया, सब्जेक्ट नाउ V1, देन सेंटेंस. डिड यू वर्क यस्टरडे, मैं आपसे पूछ रही हूँ. डिड यू डू योर होमवर्क यस्टरडे? डिड यू राइट द नोट्स यस्टरडे? डिड यू कॉपी द नोट्स यस्टरडे? डिड यू वर्क हार्ड यस्टरडे? डिड यू लर्न द स्टडीज यस्टरडे? तो आप आंसर क्या देंगे? अगर आपने किया है तो यस आई डिड, और नो तो नो आई डिड नॉट. हाँ मैंने किया था या नहीं मैंने नहीं किया था? तो यस आई डिड, नो आई डिडंट. नाउ सी द एग्जांपल्स ऑफ इंट्रोगेटिव सेंटेंस. डिड ही वर्क यस्टरडे? सी द फॉर्मूला. डिड प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्क प्लस टाइमिंग. डिड शी सी हिम लास्ट नाइट? दिस इज T. Did she see him last night? Now this is subject, this is V1, this is object, this is timing word. Now did you go to the supermarket? This is subject, this is V1,
this is object. Did she play football? Subject, V1, object. Did you live in Lahore? Subject, V1, object. Did you want to learn English? Yes, this is for you. Do you want to learn English? Did nahi, pehle ki baat nahi kar rahe, main aaj ki baat kar rahi hu. Do you want to learn English? Yes, you are learning English. Aap padhai kar rahe hain, aap English seekh rahe hain. Now this is subject, this is verb, this is object. Now many of the examples, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, so many examples I have given you interrogative ke. Iske alawa, you have to make 10 to 12 sentences on the interrogative form of past tense. Okay. Now see, past tense mein, aapko time mention karna hai, clearly. Past tense mein, टाइम मेंशन करना है ये याद रखिएगा क्योंकि ये रूल है पास्ट टेंस का. व्हेन वी स्टार्ट द रूल्स ऑफ वर्ब, मैं वर्ब जैसे नाउन और प्रोनाउन हो गया, द थर्ड टॉपिक ऑफ माइन इज वर्ब. तो वर्ब से पहले मैं आपको टेंस करा रही हूँ. तो वर्ब में रूल्स फॉर स्पॉटिंग द एरर्स ऑफ वर्ब में द वेरी फर्स्ट रूल इज कि व्हेनेवर यू आर यूजिंग पास्ट टेंस, व्हेनेवर यू आर यूजिंग पास्ट टेंस, यू मस्ट मेंशन द टाइमिंग वर्ड. कब हुआ था पास्ट टेंस में, कब हुआ था, कल हुआ था, परसों हुआ था, पिछले हफ्ते हुआ था, पिछले महीने हुआ था, पिछले साल हुआ था, कब हुआ था. तो आपको ये एक्सप्रेशंस मेंशन करने पड़ते हैं पास्ट टेंस में. दीज आर द टाइमिंग वर्ड्स जो आपको टाइम बता रहे हैं कब हुआ था. ओके ना, लास्ट नाइट, लास्ट संडे, लास्ट वीक, लास्ट वीकेंड, लास्ट ईयर, लास्ट मंथ. एगो, टेन एगो मतलब पहले, अभी से पहले, 10 मिनट्स अगो, 10 मिनट पहले, एन आर अगो, एक घंटा पहले, 3 डेज अगो, 3 दिन पहले, अ वीक अगो, एक हफ्ता पहले, अ मंथ अगो, एक महीना पहले, अ ईयर अगो, एक साल पहले, यस्टरडे, कल, कल, कल सुबह, कल दोपहर, कल शाम, द डे बिफोर यस्टरडे मींस परसों. सो बॉयज, द होल थिंग विच वी स्टडी टुडे, द समरी, द कंक्लूजन, टू कंक्लूड, आई हैव some of the sentences in all the three forms with the timing expressions. Just check it out. Positive sentence, these are positive sentence. I played football yesterday. C-E-D laga hai yahan par. Timing word laga hai yahan par. I went home early on Saturday. Now, main ghar jaldi chala gaya tha shanivar ko. Go ka went. Now, this is positive. This is negative. Now, I did not play. See, did not का short form होता है didn't. This is didn't. Okay, तो I didn't play. Now this is V1. Didn't play football yesterday. Timing word. I didn't go home. This is V1. Early on Saturday. Now this is questions. That means interrogative sentences. Did you play football yesterday? See, V1. Football yesterday. See, this is timing word. Did you go home early on Saturday? This is on. Early on Saturday. So, these are the three forms jin pe aapko sentences banane hai. And I hope you have understood all the three forms. You have done positive, negative and interrogative. See, द कंक्लूडिंग चार्ट, अगर अभी भी किसी को थोड़ा भी कंफ्यूजन है तो, बट वॉट आई होप नो कंफ्यूजन एट ऑल, बट स्टिल इफ सम ऑफ यू हैव एनी ऑफ द कंफ्यूजन, जस्ट द समरी ऑफ द होल लेक्चर. नाउ सी, दिस इज पॉजिटिव, दिस इज नेगेटिव, दिस इज क्वेश्चन मार्क. ओके, आई, ही, शी, इट, वी, यू, दे, कुछ भी सब्जेक्ट हो, दीज आर सब्जेक्ट्स. कुछ भी सब्जेक्ट्स हो, इनके साथ V2 फॉर्म लगेगा. ओके, या कुछ भी सब्जेक्ट हो, इनके साथ डिड नॉट प्लस V1 लगेगा. ओके, सब्जेक्ट्स कुछ भी हो, इनके साथ डिड लगेगा और V1 लगेगा. सी, दिस इज द समरी. ओके, दिस इज पॉजिटिव, दिस इज नेगेटिव, दिस इज इंट्रोगेटिव. तो आई होप यू हैव अंडरस्टूड द past tense and I hope you have understood each and everything which I have taught you and all the things are clear to you. Past tense mein positive, negative, interrogative and I hope no confusion at all. But still, agar koi confusion hai, toh feel free to message me. Now, I have done past tense. Tomorrow, I'll start
past continuous tense. Now students, one of you all, I remember the name, I suppose Atharv. Atharv requested me to start the idiom again, idiom segment again. So I am back again with the idiom segment. Now today I am here with the animal idioms. हमने इससे पहले colorful idioms किए. Now from today I am going to start a segment of idioms. Daily I'll teach you one idiom so that you can have a practice of idioms. अब आप लोग अपने register पे एक idioms का page बना लीजिए. Heading डाल दीजिए animal idiom. Daily I'll teach you one idiom related to animal so that you can note down those idioms. जो भी idiom हम आज सीखेंगे आप उस पे कम से कम 3 to 4 sentences बनाएंगे. Okay. So today I am going to start the new series of idiom, that is animal idiom. Now in the series of animal idiom, the very first is a bookworm. Bookworm, see, this is a worm, keeda, and he is holding a book. Keeda kitab padh raha hai. Kuch yaad aaya? Hum bolte the apne friends ko kitabi keeda. Kitabi keeda jo kitabon ko kha jata hai. Kitabi keeda jo bahut zyada kitabon mein hi ghusa rehta hai. किताबी कीड़े कहाँ पाए जाते हैं? किताबों के अंदर. तो योर फ्रेंड्स हु आर ऑलवेज इन द बुक्स, दैट इज फॉर देम अ बुकवॉर्म. तो अ बुकवॉर्म मींस समवन हु रीड्स अ लॉट, समवन हु इज टोटली बिजी इन द बुक्स, जो हर समय किताबों में घिरा रहता है. बट इट्स एन आयरनी, आजकल ऐसे लोग बहुत कम देखने को मिलते हैं. आजकल बुकवॉर्म की जगह आई विल इन्वेंट अ न्यू इडियम, मोबाइल वॉर्म. या सब लोग मोबाइल में ही घुसे रहते हैं, मोबाइल के कीड़े हो गए हैं. एवरी टाइम एवरी वन इज इन द मोबाइल, नोबडी इज इन द बुक. तो फ्रॉम टुडे ओनली, डोंट बी अ मोबाइल वॉर्म, डोंट बी अ मोबाइल बग, डोंट बी एन ओ मोबाइल वायरस, जस्ट बी अ बुक वॉर्म. सो बुक वॉर्म मीन्स वन हु स्टडी अलॉट एंड बी अ बुक वॉर्म एंड रीड अलॉट. इट विल डेवलप योर रीडिंग हैबिट, इट विल डेवलप योर वोकैबुलरी. तो बी अ बुक वॉर्म. This is your Neetu ma'am saying bye. Thank you.